क्या जी इस गर्मी का ककोला जाना चाह रहे हैं? तो जाने से पहले इस वीडियो को जरूर देखिए एक बार। सो फाइनली गाइस मैं आ चुका हूँ ककोला जलप्रपात, जो उसे बिहार का कश्मीर भी कहा जाता है। ककोला मना महाकुंभ, आप देख सकते हैं कितनी भीड़ है, लाखों के तादाद में यहाँ पे भीड़ है। नीचे गाड़ियां फुल हो चुकी है भाई, पार्किंग पूरा फुल हो चुका है। यहाँ पे कुंड पूरा फुल हो चुका है। ककोला जाने वाली रास्ते में लगी है लंबी कतार, लंबी लाइन लगी हुई है गाड़ियों की। अगर आप ककोला जा रहे हैं तो इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि ककोला जो है अभी बन गया है महाकुंभ और कचाकच जो है भीड़ों से भरा है। तो अगर वीकेंड में आप जा रहे हैं तो जाने से पहले इस वीडियो को जरूर देखें, क्योंकि वीकेंड में बहुत ज्यादा भीड़ हो रहा है।